जब कोई छींकता है तो लोग ब्लेस यू क्यों कहते हैं? क्या सच में दिल रुक जाता है? लोगों का मानना है कि छींकते वक्त आपका दिल एक पल के लिए रुक जाता है। असल में ऐसा नहीं है। दिल रुकता नहीं, बस उसकी धड़कन थोड़ी धीमी या एक बीट मिस हो सकती है। पर डरने की कोई बात नहीं है। ब्लेस यू कहने की परंपरा पुराने समय से है, जब लोगों को लगता था कि छींकते वक्त आत्मा शरीर से बाहर निकल सकती है। इसलिए लोग आशीर्वाद देने लग गए। तो अगली बार कोई छींके तो ब्लेस यू जरूर कहिए और हमें भी ब्लेस करिए एक लाइक और सब्सक्राइब देकर।